हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि अब सर्दियां स्टार्ट होने वाली हैं और मौसम चेंज होने लगा है। और दोस्तों, दिल्ली में तो पॉल्यूशन इतना बढ़ता जा रहा है कि जिसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। तो दोस्तों, सीज़न चेंज होने पर आपको ये दवाई काफ़ी काम आने वाली है। इस दवाई का नाम है रेलिकास्ट एलसी। तो दोस्तों, आज मैं आपको इसका रिव्यू करके दिखाऊँगा कि इसके क्या क्या यूजेज़ हैं, क्या क्या बेनिफिट्स हैं और किन कामों में इसका इस्तेमाल किया जाता है, वो सब मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल के आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि दोस्तों इसी तरीके के मेडिकल से रिलेटेड वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इसकी पैकिंग दिखा देता हूँ कि दवाई की पैकिंग कैसी है। जैसे कि आप देख सकते हैं, रेलिकास्ट एलसी इस पर मैंशन है। और दोस्तों, ये दवाई लीफोर्ड हेल्थ केयर कंपनी बनाती है। और जो इसके अंदर साल्ट है वो होता है मॉन्टिल्यूकोकास्ट सोडियम एंड लिवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड। अब दोस्तों, आपको पीछे से भी दिखा देता हूँ। इस तरीके की इसकी पैकिंग है। जैसे कि आप देख सकते हैं, लीफोर्ड हेल्थ केयर मैन्युफैक्चरिंग बाय लीफोर्ड हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड। और कंपोजिशन इनके मैंने आपको बताई दी हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कितने कितने mg में इसके अंदर कंपोजिशन डाले गए हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, लिवोसिट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड होता है 5 mg और मॉन्टिल्यूकास्ट सोडियम ये होता है 10 mg। अब दोस्तों, अंदर से इसकी पैकिंग दिखा देता हूँ किस तरीके का इसका पैक है। इस तरीके की ये टैबलेट निकलती हैं और एक पत्ते के अंदर दोस्तों 10 गोलियाँ होती हैं। और इसकी एमआरपी की बात करें तो 130 रुपये इसका एमआरपी है। लेकिन दोस्तों, आपको ये 70 से 80 रुपये का पत्ता मिल जाएगा पूरा। एक गोली 7 या 8 रुपये की पड़ती है, क्योंकि दोस्तों ये जेनरिक दवाई है। अब दोस्तों, बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में और किन किन कामों में इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, जैसा कि अब सर्दियां चालू ही होने वाली हैं, अक्टूबर का लास्ट महीना है, ख़त्म होने को है। तो सर्दियां स्टार्ट होते ही दोस्तों काफ़ी दिक्कत आती है। सीज़न चेंज होने पे सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम हो जाती है। सर्दी होता है, जुकाम होता है, खांसी होने लगती है, गले में खराश होने लगती है और छींकें आने लगती हैं। और दोस्तों, पॉल्यूशन बढ़ने के कारण भी ऐसा होता है। तो दोस्तों, दिल्ली में तो इतना पॉल्यूशन हो गया है बहुत ज़्यादा। तो जिसको डस्ट से एलर्जी होती है, पॉल्यूशन से एलर्जी होती है, या एलर्जी की वजह से छींकें आती हैं, खांसी आती है, जुकाम हो जाता है, उन सब कामों में इस दवाई का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, काफ़ी अच्छी दवाई है। अगर आपको ये सारी प्रॉब्लम्स हैं, आपको एलर्जी की वजह से खांसी आती है, गले में खराश होती है, या फिर आपको जो है जुकाम हो जाता है सीज़न चेंज होने पे, तो आप इस दवाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, काफ़ी अच्छी दवाई है। डॉक्टर भी इसको दवाई को काफ़ी रिकमेंड करते हैं, काफ़ी प्रिस्क्राइब करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको ये सारी प्रॉब्लम है तो आप इस दवाई का यूज़ कर सकते हैं। और इसको लेना कैसे है, इसकी डोज़ क्या है, वो मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, आपको सुबह शाम एक एक गोली खानी है गुनगुने पानी के साथ, क्योंकि दोस्तों अभी जो मौसम चेंज हो रहा है, सर्दियां स्टार्ट ही होने वाली हैं, तो उसकी वजह से गले में खराश हो जाती है, जुकाम हो जाता है, नाक बंद हो जाती है और छींकें आने लग जाती हैं। और पॉल्यूशन भी इतना बढ़ गया है, तो जिसकी वजह से गले में खराश रहती है और जो है हमारा दम सा घुटने लगता है। उन सब कामों में दवाई का काफ़ी अच्छा इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, आपको अगर ये सारी प्रॉब्लम है तो आप ये दवाई को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फिर भी इस दवाई को लेने से पहले एक बार जो है डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें, क्योंकि दवाई जो है विदाउट प्रिस्क्रिप्शन नहीं मिलती है। लेकिन फिर भी आपको अगर ज़रूरत हो इस दवाई की, तो आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे जाके डायरेक्ट ले सकते हैं। अगर आपका कोई जानने वाला होगा तो आसानी से आपको दे देगा। और बाकी दवाई अच्छी है दोस्तों। अगर आपको सीजनली प्रॉब्लम है, एलर्जी वगैरह होती है, खांसी जुकाम ये सब प्रॉब्लम है, तो आप इस दवाई को यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी अच्छी दवाई है। तो दोस्तों, ये था रेलिकास्ट एलसी टैबलेट का रिव्यू। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और दोस्तों, फिर भी आपको कुछ पूछना हो इस मेडिसिन से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।